तो गाइस हम है यहाँ और ये देखो चिड़िया ये है और ये देखो ये भी माँ है और एक नदी है ये देखो और हमारे यहाँ ये उन्हें पाई है और भाई चिड़िया है जो टॉयलेट करने गए थे ना वहाँ मीट है मीट ना ये चिड़िया ये हमारी हो गई है ये अब हमारी हो गई है अब इसको पाएंगे हम ये देखो और खा जाएंगे उसको और मेरी ना इसकी दादिया और इसको ना रखेंगे ये हमारे पास कमाई के यहाँ पे छोड़ेगी।